सभी उतारत है जिनकी लेखनी से निकला ये महाकाव्य महाभारत है। बहुत दिन बीते पुरानी बात है आज तक जो विश्व में विख्यात है। हस्तिनापुर नाम की थी एक यहाँ नगरी बड़ी हीरे पन्नों मोतियों की आब से जगमग जड़ी। जिसके ऊपर चंद्रवंशी राजाओं का राज था जिसके राजा पांडु पर सारी प्रजा को नाज था। इस कथा में जोर है आंधियों का शोर है भीम अर्जुन का पराक्रम द्रौपदी की है व्यथा। जिसने दी भारत को गीता वो महाभारत कथा ये महाभारत की कथा ये महाभारत की कथा। पांडु से पांडव हुए धृतराष्ट्र से कौरव हुए एक जमी के कलंक दूजे जगत के गौरव हुए। दुष्ट दुर्योधन अधर्म की राह पर चलने लगा निज चचेरे भाइयों से व्यर्थ ही जलने लगा। किंतु पांडु सुत युधिष्ठिर धर्म के अवतार थे भाई से भाई न झगड़े उनके शुद्ध विचार थे। कृष्ण का उपदेश है मानता सब देश है भीम अर्जुन का पराक्रम द्रौपदी की है व्यथा। जिसने दी भारत को गीता वो महाभारत कथा ये महाभारत की कथा ये महाभारत की कथा। की बनवाने वाले कहाँ छुपे हो कृष्ण मुरारी पांच पांडवों की पांचाली बड़ी सभा। धर्मराज बने जुआरी झूठी जिद पर अड़ गए पांडवों की अक्ल पर भी हाय पत्थर पड़ गए। कौरवों की नग्नता पर पाप ये चढ़ने लगा महाभारत में प्रलय का बीज ये पढ़ने दुशासन अधर्मी वस्त्र खेते जा रहा। थक गए ये हाथ पर साड़ी का अंत न आ रहा। पुरुष वो हाथों में जिनके धर्म की तलवार हो इनके हाथों में है साड़ी वीरता धिक्कार हो। लाज नारी की न जाए जो जगत की मात है इसकी इज्जत आबरू प्यारे प्रभु के हाथ है। शस्त्र सब योद्धा लिए चुप है सर नीचा किए चक्रधारी ने मिटाई द्रौपदी की ये व्यथा। जिसने दी भारत को गीता वो महाभारत कथा ये महाभारत की कथा ये महाभारत की कथा। सुख जाता है दुख आता दुख जाता है सुख आता। किंतु पांडवों के जीवन का दुख ही दुख से नाता
लिखा भाग्य का कभी न टलता, होनहार होती है। देख पांडवों को वनवासी धरती भी रोती है। धर्मराज कहलाने वाले छोड़ के घर संसार चले, संग द्रौपदी बन बन भटके राजपाट सब हार चले। अर्जुन का गांडीव आज नहीं इस विपदा का भार हरे, गदा भीम की महाबली के कंधों पर आराम करे। अब नीले आकाश की छत है, धरती इनका बिछोना है। राजवंशियों को अब तो बन के कांटों पर सोना है। भावी बेटी दूर अनोखे बीज नए बोती है। देख पांडवों को वनवासी धरती भी रोती है। जंगल में मंगल छाया है, भूल गए वो पिछले पल। पांचाली के लिए भीम निकले हैं लाने स्वर्ण कमल। हमने ये कौन जिसका रंग बिरंगा अंग है, वृद्ध है वानर मगर क्या जोश है क्या उमंग है। पूछ इनकी शक्तिशाली राह में बजरंग है। जय पवन पुत्र महान, जय जय बांकुरे बलवान, जय है राम प्रिय हनुमान। चक्र व्यूह का चक्र घिरा है कौरव दल की चाल है। आज काल की छाती पर अभिमन्यु जैसा बाल है। सामने इस व्यूह में पहले जयद्रथ आ गए। के हाथों ये भी मुंह की खा गए। पहले सोचा मार डालूं क्या यही सत्कर्म है, फिर कहा ना मारना मूर्छित को घोर अधर्म है। छल कपट की ये लड़ाई देख कर होती व्यथा, सात योद्धाओं से लड़ते एक बालक की कथा। ये महाभारत की कथा, ये महाभारत की कथा। सामने देखा खड़े ये कर्ण सर ऊंचा लिए, अभिमन्यु का छूटा बाण, अभिमन्यु का छूटा धनुष के टुकड़े किए। हिला दुशासन का आसन, हिला दुशासन का आसन, वो भी भागा कांप के। कौन आगे आएगा ज्वालामुखी इस आग के। अब लो देखो भानजों के प्यारे मामा आ गए। आज ये पासे न पलटे उल्टे झांसा खा गए। इधर देखो धनुर्धारी शल्य सज धज कर खड़ा, ये भी टूटा इस तरह जो डाल से पत्ता झड़ा। ज्वाल
भड़की आज दुर्योधन की भी ना खैर है। आज विश्व उगले गए सदियों पुराना बैर है। सबने सोचा सबने सोचा इस तरह बालक ये बाज न आएगा, कूटनीति से इसे मारो तभी मर जाएगा। एक तरफ सातों महारथी एक तरफ बालक अकेला। जब तक प्राण तन में क्षत्रियों का खेल खेला। वाह वाह प्यारे भतीजे तुझसे उज्जवल वंश है, आ गले मिल ले घड़ी भर तू हमारा अंश है। इस तरह एक चाल कपटी छली दुर्योधन चला, गले मिलने के बहाने निज भतीजे को छला। पीठ पर अभिमन्यु के एक बाण धोखे का चला।